हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल हेल्थ एंड नेचर में। आजकल बहुत सारी माताएं और बहनें परेशान रहती हैं यूट्रस में फाइब्रॉइड की वजह से, जिसको रसोली बोलते हैं। आज मैं आपको बताने जा रहा हूं कि कैसे हम इस फाइब्रॉइड्स या रसोली को नेचुरल तरीके से ठीक कर सकते हैं। देखिए, आपको क्या करना है कि कचनार पाउडर के रूप में आपको मिलेगा, कचनार आपको कैप्सूल्स के रूप में मिलेगा, या आप किसी भी आयुर्वेदिक शॉप या ऑनलाइन भी मंगा सकते हैं। और इसको यूज कैसे करना है कि आप दोनों टाइम इसको ले सकते हैं, मॉर्निंग में और इवनिंग में। तो आप इसको लगातार 3 महीने तक यूज कीजिए, फाइब्रॉइड्स नेचुरल तरीके से बिल्कुल ठीक हो जाए। इसको यूज करने की वजह से आपको यूट्रस निकालने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।